एनिमेशन तो बना लिया, लेकिन अब साउंड इफेक्ट कहाँ से लगाए? ये प्रॉब्लम सिर्फ तुम्हारी नहीं है, हर एक उस बंदे की है जो फोन पर एनिमेशन बनाने के बाद सिर्फ और सिर्फ भटकता रहता है साउंड इफेक्ट के लिए। इसलिए आज मैं तुम सभी लोगों को एक ऐसी ऐप बताने वाला हूँ जिसे मैं तो यूज करता ही हूँ, इवन जो बड़े बड़े क्रिएटर्स होते हैं वो भी इस ऐप का यूज करते हैं। तो ऐप का नाम तुम्हें स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसे तुम्हें सिंपली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है एंड यहाँ पर तुम्हें वो सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो इस दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं। और वेट, यूट्यूब पर और एक चीज एग्जिस्ट करती है, सब्सक्राइब बटन।